डिस्ट्रिक्ट लाहौर में बसंत का फेस्टिवल स्टार्ट होने जा रहा है। गवर्नमेंट 6, 7 और 8 फरवरी को 500 बसेस की सर्विस फ्री आवाम को दे रही है और उसके साथ साथ 10,000 रिक्शा ड्राइव जिसके ऊपर येंगो इन ड्राइव का लेबल लगा हुआ होगा, वो सर्विस भी देने जा रही है। बेसिकली इस सर्विस का जो मकसद है वो ये है कि लोग इन दिनों के अंदर यानी कि 6, 7 और 8 फरवरी को मोटरसाइकिल की जगह पे बसेस इस्तेमाल करें और रिक्शा वगैरह इस्तेमाल करें ताकि उनकी सेफ्टी को इंश्योर किया जा सके।